अस्सलामुअलैकुम भाईजान ए ना 38,000 रुपये ਦੀ ਰੇਂਜ एक पैकेज लैके आए चेक हो जाए कि एक कलैक्टर अनार है चाइना ठीक हो गया। उस तो बाद 4 पाकिस्तानी बॉक्स एंड 25 शॉट 2 49 शॉट बॉक्स 2 पाकिस्तानी 3 इंची मोन गोले 2 डब्बे स्मोक दे ठीक हो गया 30 टिक्के 8 फार ठीक है। उस तो बाद ए गोला आवाज़ वाला 80 गोला ठीक हो गया। उस तो बाद भाईजान ए हवाई है गोले वाली ठीक है। ये थानू हवाई भी नाल मिलेगी 30 हवाइयाँ 5 छोटे अनार हैं 4 डोर वाले अनार हैं शाइन अनार ते 20 चाइना पट्टे हैं ठीक है। ए भाई मुकम्मल पैकेज जोड़ा है ना 40,000 रुपये च लेकिन लैस करके भाई उन्हें मिलेगा 38,000 रुपये ठीक हो गया।